हंसे तो लाइक कर देना। दोस्तों कुछ भी बोलो यार, जब से ये मिली है ना तब से बहुत खुश हूँ मैं यार। कितना भी सामान रखो आराम से आ जाता है। डिग्गी जो इतनी बड़ी है इसकी, है ना बेबी? हाँ बेबी। अबे जा, ब्रेकअप कर रही थे ऐसे में। हाँ ज्यादा करने। बहुत है तेरे जैसे। एक साथ आए थे या एक करके आए थे? खड़जी प्यार बढ़ के अज वेखी किवें सुरता पिलाउंदा नी उत्तों हथ मेरा थोड़े भरीगा